तुम ना गलती से भी पबजी में मत आना, क्योंकि तुम्हें तुम्हारी औकात पता चल जाएगी। मालूम है क्यों? क्योंकि चिकन डिनर तो दूर की बात है, तुम तो लैंडिंग भी नहीं कर पाओगे। अरे वो पबजी वाले नल्ले क्या बोला, लैंडिंग कर नहीं पाएंगे? बेटा ये तो दूर की बात है, तू तो ये भी मत समझ कि फ्री फायर में बूया कर पाएंगे, क्योंकि फ्री फायर में लैंडिंग तो दूर की बात है, प्लेन में बैठ भी नहीं पाएगा। अगर गलती से भी प्लेन में बैठ गया ना बेटा, तो तुरंत AK-47 का गोली खाएगा।